हेलो एवरीवन, दिस इज शोएब नदाब। और ये प्रॉब्लम है माइग्रेटरी बर्ड्स का। तो इसमें बेसिकली प्रॉब्लम क्या है कि 5 टाइप के बर्ड्स हैं। वो कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट ट्रैवल करते हैं। तो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट जब ट्रैवल कर रहे हैं तो हमें उसका रिकॉर्ड रखना है। तो बर्ड 1, बर्ड 2, बर्ड 3, बर्ड 4 और बर्ड 5, ऐसे 5 टाइप के बर्ड हैं। जो बर्ड 1 है वो कितने क्वांटिटीज में ट्रैवल कर रहे हैं, बर्ड 2 है वो कितने में कर रहे हैं, बर्ड 3 है वो कितने में कर रहे हैं, सो ऑन। तो ये चेक करना है। और इसमें से सबसे ज्यादा कौन सा कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट ट्रैवल कर रहा है ये हमें चेक करना है। सो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे इनपुट हमें लेना है 6। ओके, तो यहाँ पे 6 का एरे हम पुट करवाएंगे। तो उसमें बर्ड्स, बर्ड 1, बर्ड 4, तो यहाँ पे बर्ड 4 3 टाइम्स आया। तो यहाँ पे हमारा मैक्सिमम नंबर ऑफ बर्ड्स कौन से ट्रैवल कर रहे हैं, तो 4, बर्ड 4 ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हैं। तो हमारा आंसर 4 आएगा, राइट। ऐसे ही तो ये सॉल्यूशन हम जावा में करेंगे। सो ये ऑलरेडी मैंने कर रखा था। पहले स्कैनर लेते हैं, स्कैनर अब यहाँ पे एक एरे लेंगे। ये अभी 5 टाइप के बर्ड्स है, इसी वजह से हम यहाँ पे 5 ले रहे हैं। और हम यूजर से वैल्यूज स्कैन करवाएंगे। प्लस और यन क्या है, नंबर ऑफ बर्ड्स, कितने नंबर ऑफ बर्ड्स आ रहे हैं चेक करना। तो इसमें हम एक काम कर सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ बर्ड्स आ रहे हैं और वो कौन से टाइप के हैं, वो दोनों एक साथ में ही स्कैन करवाते वक्त ही हम उसको काउंट करते जाएंगे, लाइक स्विच केस यूज करके। स्विच में हम स्कैनर लगाएंगे। ओके, यहाँ पे केस वन मीन्स यहाँ पे स्कैनर में हम अगर स्विच में हम यहाँ पे 1 पुट करते हैं तो यहाँ पे केस 1 में जाएगा। 1 में जाने के बाद वो ARR ऑफ 0 में इंक्रीमेंट, मतलब ये हम चेक करेंगे इसका काउंट। यहीं से कॉपी करते हैं। ये बर्ड 2 का काउंट, बर्ड 3 का काउंट, बर्ड 4, बर्ड 5। राइट, तो इससे हमें काउंट भी पता चलेगा और कितने नंबर ऑफ बर्ड्स आ रहे हैं वो भी हम यहाँ पे यूजर से ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमें चेक क्या करना है कि
कौन से बर्ड काउंट सबसे ज्यादा है जो कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट ट्रैवल कर रहे हैं। इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इफ कंडीशन लेंगे, तो यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं इन हाईएस्ट नंबर, मतलब हाई नंबर, चलिए 0 लेंगे, इसको ARR से चेक करवाएंगे। अब यहाँ आई लेंगे क्योंकि हम यहाँ पे हर एक इंडेक्स को चेक करेंगे। अब यहाँ पे आई ले रहे हैं तो हमें यहाँ पे फॉर लूप लगाना पड़ेगा, लूप में चेक करवाएंगे। आई ARR ऑफ लेंथ हाइट प्लस प्लस। तो अगर फर्स्ट नंबर करता हूँ तो इसकी मैं इनपुट में दे रहा हूँ 1 1 2 2 और 3। तो फर्स्ट मैंने 1 पुट किया था, तो यहाँ पे 0 पोजीशन पे 1 आएगा, पहले 1 इंक्रीमेंट हो जाएगा। ओके, सेकेंड टाइम भी 1 किया तो यहाँ पे ए ऑफ 0 2 हो गया। ओके, ऐसे ही यहाँ पे 2 2 बार आया तो 2 2 बार आया यहाँ पे, तो यहाँ पे ARR ऑफ 1 की पोजीशन पे 2 आएगा, और यहाँ पे 3 एक ही बार आया तो यहाँ पे 1 आएगा, यहाँ पे 0, नीचे भी 0 आएगा। तो यहाँ पे अब मेरा चेक करना क्या है कि हाईएस्ट नंबर ऑफ काउंट यहाँ से, तो पहली वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पे 2 आएगी, 2 आएगी, I2 होगा, I इक्वल टू पहले तो इनिशियली होगा, हाँ, ARR ऑफ I मतलब ARR ऑफ 0 2 होगा, उस टाइम पे ARR ऑफ 2 इज ग्रेटर देन हाईएस्ट नंबर, मतलब 0 से ये बड़ा है, तो ये यहाँ से अंदर जाएगा, मतलब हमें हाईएस्ट नंबर अभी तो फिलहाल के लिए मिल गया है। तो हाईएस्ट नंबर में हम वो ARR की वैल्यू स्टोर करेंगे। ओके, तो अभी स्टोर हो गया 2, ये हाईएस्ट हो गया नंबर अभी फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे और एक कंडीशन है, अगर यहाँ पे सेम काउंट अगर आ जाता है तो हम प्रीवियस काउंट लेंगे। यहाँ पे 2 2 आया है, तो अगर सेम आता है तो हम प्रीवियस काउंट ही लेंगे, मतलब 2 ही लेंगे, यहाँ पे ARR ऑफ 0 ही लेंगे, ना कि 1 लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी कंडीशन डाल रखी है, तो 2 इज नॉट ग्रेटर देन 2, कंडीशन फॉलो हो जाएगी, वो अंदर जाएगा नहीं। तो नेक्स्ट कंडीशन फिर 1 आएगा, फिर 1 चेक करेगा, फिर 1 इज ऑल्सो नॉट ग्रेटर देन 2, सो अंदर जाएगा नहीं। तो हमें यहाँ पे ये 2 तो मिल गया कि यहाँ ARR ऑफ 0th पोजीशन पे जो 2 है वो वाला बर्ड यहाँ पे हमें आंसर के फॉर्म में देना है। तो वो आंसर एक्चुअली हम कैसे लेंगे कि ARR ऑफ 0 पे हम बर्ड 1 स्टोर किया था, तो हम क्या करेंगे, ये 0 है ना, तो I जब 0 होगा तब बर्ड 1 होगा, I जब 1 होगा तब बर्ड 2 होगा, ऐसे। तो आंसर इज इक्वल टू I प्लस 1 करेंगे, हमें आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आंसर वेरिएबल क्रिएट करना है, आंसर इक्वल टू 0 इनिशियली। ओके, तो यहाँ पे बर्ड 1 रिटर्न हो जाएगा। तो यहाँ पे रन करते हैं, रन हो जाएगा। कंपाइल टाइम एरर आ रहा है यहाँ पे,
आई मैंने प्लस प्लस और एक ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ है सॉरी हो गया सबमिट कर देते हैं यस सक्सेसफुली सबमिटेड थैंक यू